रहा है, बहुत भीड़ भाड़ा हो रहा है। तो बाइक जो है ना दोनों जोर लगा रहे हैं। तो बस रोक जाओ पै गए हैं। रोक जाओ। अस्सलाम वालेकुम, मैं आ चुका हूँ नई वीडियो के साथ। तो गाइस आप जानते हैं कि मैं नई ये बड़ी अच्छी बात कही आप वीडियो लेके आता हूँ। तो आज की जो हमारी वीडियो है, 2 मोटरसाइकिल का हम कंपटीशन करवाने वाले हैं। तो उसमें जो भी विन नहीं करेगा उसको जनाब जी हम पार्टी भी करवाएंगे और चिल मस्ती भी होगी। देखते हैं कौन सा मोटरसाइकिल विन करता है। तो अभी हम आपको बाइक भी दिखाते हैं, उसके बाद हम टो चैन करेंगे और दोनों का जोर लगवाएंगे। मैं क्या करूं, फिर जॉब छोड़ दूं? जो बाइक विन करेगा उसका जनाब जी उसके ओनर को हम पार्टी देंगे। अभी चेक करते हैं कि आओ मैं आपको दिखाता हूँ कि मोटरसाइकिल हमारे रेडी हैं। अभी हम स्टार्ट करते हैं, पहले लाइन डाल देते हैं, उसके बाद जो है ना आपको फिर दिखाते हैं। जुड़े रहना हमारे साथ। हम लाइन डालने लगे हैं, 3 लाइनें डालेंगे, एक उस तरफ डालेंगे, एक सेंटर में और एक दूसरी तरफ। ठीक है, जो भी जिस तरफ ले गया बाइक को उसको जनाब जी हम पार्टी देंगे। अभी चेक करते हैं अभी इसको। वाले हैं, आप देखते हैं अभी इधर आ जाएं। रोक दो यार, बाइक हमारा बंद हो जाता है, इसका पता नहीं क्या प्रॉब्लम हो गया, कोई इशू बन गया। चलो भाई 1 2 3 रोक दे यार, बंद हो गया बाइक हमारा। आगे जाने दो, आगे जाने दो। पीछे जाने दो, पीछे जाने दो। अभी तक किसी ने भी कुछ नहीं विन किया। अभी तक जो है ना दोनों बाइक अड़फस में चले हुए हैं। तो चले, रुक जाओ, सब्र करो। क्या देखना पड़ रहा है? अच्छा है मैं अंधा हूँ। तेल आने, चलो भाई आना, चलो 1 2 3 गो। गाइस अभी तक जो है ना बिल्कुल मुकाबला जैनवन चल रहा है। तो हमारा जो है ना कॉम्पिटिशन बहुत मजेदार हो रहा है, बहुत भीड़ भाड़ा हो रहा है। तो बाइक जो है ना दोनों जोर लगा रहे हैं, इसका तो धूप भी आने लग गया है, कोई हाल नहीं है। रुक जाओ यार, रुक जाओ। बाइक हमारी जो गाड़ी है ये धूल निकालने लग गई। मजा आया। इसका जो है ना इंजन ज्यादा हिट कर गया, मसला नहीं है, लेकिन अभी उसके बाद एक ट्राई और होगी, उसके बाद जो है ना फाइनल मैच खत्म हो जाएगा। दे भाई, गाड़ी स्टार्ट कर दें। अभी लाल झंडी गिरानी है। 1 2 3 गो। ले गया। तो बस रुक जाओ। ओ यार ये क्या हुआ, ये क्या हो गया? कोई बात नहीं, कुछ नहीं गाइस, फाइनल राउंड है। इसके बाद जो विन करेगा उसको जो है ना हम पार्टी देंगे। अगर किसी ने विन ना किया तो ब्रेकअप होगा। 1 2 3 गो। ब्रेक तो पैर रखी यार, ब्रेक तो पैर चाह। अभी ले जाएगा लड़का वो हमारा। विन कर गया गाइस, ये मोटरसाइकिल विन कर गया। ये क्या चल रहा है शमशेर सिंह जी? देखते जाओगे। ये सेंटर से इधर आ गया। तो अभी ये लड़का हार गया और ये लड़के ने विन कर लिया। तो अभी आपकी जो है ना हम इसके बाद आपको दिखाते हैं कि कौन सा बाइक जो है ना हमारा विन कर गया। छुड़वाओ यार, छुड़वाओ यार, ये हत्थी पै गए हैं। चल गाइस आज के लिए इतनी काफी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, ताकि नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।